हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं तिल मावा की बर्फ़ी रेसिपी। तिल के बीज की बर्फ़ी रेसिपी एक बहुत ही आसान भारतीय मिठाई की रेसिपी है। इसे तिल, खोया, चीनी, ग्रीस और सूखे मेवों के साथ बनाया जाता है। तो आज मैं तिल मावा बर्फ़ी बनाने के सभी टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, जिसे फॉलो करके आप देखिएगा, रिजल्ट आपको बेस्ट मिलेगा। बनाना शुरू करते हैं। बनाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। तो यहाँ पर मेरे पास है 200 ग्राम गुड़ और 200 ग्राम मैंने यहाँ पर तिल ली है। दोनों को मैंने मेजरमेंट्स में बराबर बराबर लिया है और गुड़ को मैंने बारीक कूट लिया है, देखिए इस तरह से। और 200 ग्राम हमारे पास मावा है। अच्छा, तिल को अच्छी तरह से मैंने साफ़ किया और साफ़ करने के बाद एक मोटे तले की कढ़ाई में डालकर इसे हल्का सा ब्राउन रोस्ट कर लिया है। लोहड़ी के त्यौहार में खास तौर पर तिल से तैयार चीज़ों का सेवन किया जाता है। इसे आप बनाकर अपने मेहमानों का मुँह मीठा करवा सकती हैं। तिल को रोस्ट कीजिए, उसे ठंडा कीजिए और ठंडा करने के बाद एक मिक्सी के जार में डालकर उसे मोटा दरदरा ब्लेंड कर लीजिए। तिल को आप ठंडा कर कर ही ब्लेंड कीजिएगा, अदरवाइज़ तिल को गर्म में पीसने से ये तेल छोड़ देती है और रिज़ल्ट इतना बेस्ट नहीं आ पाता है। तो ये पहली टिप्स है, इसका आप ध्यान रखिएगा। अब चूल्हे पर पैन रख करके फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और इसमें डाल देते हैं 1 टीस्पून देसी घी और घी को हम गर्म कर लेते हैं। घी हल्का सा गर्म हो चुका है, इसमें हम मावे को क्रम्बल करके डालेंगे। मावा को लगातार चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पर मावा हल्का सा ब्राउन भून चुका है, इसमें हम डाल देते हैं गुड़ और गुड़ को हम लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। गुड़ थोड़ा थोड़ा सा मेल्ट हो चला है, इसे पकाने में 6 से 7 मिनट लग जाते हैं। गुड़ को हमें लगातार इसे चलाते हुए ही पकाना है ताकि ये पैन के तले में चिपके ना। तो यहाँ पर हमने गुड़ को और मावे को 6 से 7 मिनट के लिए कुक कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे इलायची का पाउडर, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इलायची के पाउडर को मिला करके इसमें हम डाल देते हैं पिसे हुए और भुने हुए तिल। तिल को मैंने मिक्सी में मोटा दरदरा पीस लिया था। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और चूल्हे की आंच को कर देते हैं बंद। देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। एक पॉलीथीन शीट्स ले लीजिए, उस पर घी लगा करके अच्छी तरह से चिकना कर लीजिए। इसी के साथ हम बेलने को भी अच्छी तरह से घी से चिकना कर लेते हैं। पॉलीथीन शीट्स पर हमने जो मिश्रण बनाया है इसे डाल करके अच्छी तरह से फैला लेते हैं और फैलाने के बाद इसे हम बेलने की सहायता से अच्छी तरह से एक साइज में बेल लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसे चौकोर एक सा बेल कर तैयार कर लेते हैं। अब इसके ऊपर हम काजू और बादाम की कतरन डाल करके हाथों से इसे प्रेस कर देंगे ताकि ये इसमें अच्छी तरह से लग जाए। अब इसके अपने मनपसंद साइज के पीस काट कर तैयार कर लीजिए। मौसम के हिसाब से इसे सेट होने में 2 से 3 घंटे लग जाते हैं। अगर आपको जल्दी चाहिए तो आप इसे फ्रिज में रखकर जमा लीजिए। तो बर्फ़ी को यहाँ पर मैंने कट कर लिया। इसे 2 से 3 घंटे के लिए हम रूम टेम्परेचर पर छोड़ देते हैं सेट होने के लिए। तो तिल मावे की बर्फ़ी को रखे हुए 3 घंटे हो चुके हैं, अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ एक पीस, ये देखिए कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई है, एकदम परफेक्ट मार्केट की तरह। तो तिल मावे की बर्फ़ी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। इसी के साथ रखिए अपना बहुत सारा ध्यान। सी यू सून। थैंक्स फॉर वॉचिंग।